हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं बिजली बाजार और आपका दोस्त परमजीत सिंह आपके लिए लेकर आया है वर्लपूल का बेहतरीन डबल डोर रेफ्रिजरेटर जिसकी कैपेसिटी है 265 लीटर। इस रेफ्रिजरेटर में आपको मिलता है फुल इंटरनेट ग्लास, ठीक है। आपको इसमें एवरीडे जोन मिल जाता है। एवरीडे जोन में आप बटर शेटर जो भी आप डेली यूज के आइटम आप वो रख सकते हैं। पूरा टफन ग्लास है, 125 kg ये टफन ग्लास टेस्टेड होता है। इसमें आपको मिलते हैं एयर वेंट्स, दोनों साइड आपको एयर वेंट्स मिलते हैं। एयर वेंट्स का ये बेनिफिट रहता है आपके लिए, जैसे हम यहाँ कोई भी सामान रखते हैं तो अगर बैक साइड की कूलिंग है वो फ्रंट पे नहीं आ पाती, जो आपने डोर पे सामान बॉटल शॉटल रखी होती है वो आसानी से ठंडी नहीं हो पाती। इसमें आपको दो एयर वेंट मिलते हैं, राइट साइड एंड देन लेफ्ट साइड। ये आपकी जो भी बॉटल शॉटल है उसको प्रॉपर तरीके से ठंडा करते हैं। उसके साथ ही इसमें आपको एक्टिव डीओ का ऑप्शन मिलता है। एक्टिव डीओ का ये बेनिफिट रहता है कस्टमर के लिए, जैसे आपने रेफ्रिजरेटर में कोई भी सामान रखा हुआ है, अगर नॉनवेज खाते हैं आपने फिश वगैरह कुछ रखा हुआ तो वो धीरे से वो स्मेल छोड़ जाता है, थोड़ी सी वो स्मेल छोड़ जाता है फिश वगैरह, तो आपके बाकी सामान में वो स्मेल हो जाती है। तो इसलिए एक्टिव डीओ फ्रेश को उस स्मेल को अब्जॉर्ब करती है और आपके रेफ्रिजरेटर बिल्कुल एकदम से उसे फ्रेश रखती है। इसमें आपको हर कंपार्टमेंट में आपको कूलिंग जोन अलग से मिलता है। हर कंपार्टमेंट में इसका कूलिंग चैम्बर देख लीजिए पीछे, इस कंपार्टमेंट में अलग से आपको कूलिंग मिलती है, इसमें अलग से, इसमें अलग से। मैक्सिमम रेफ्रिजरेटर्स में क्या होता है, फ्रीजर की कूलिंग नीचे आती है, नहीं तो उनका एक डक्ट लगा होता है नीचे वाले पोर्शन में जो पूरे कंपार्टमेंट में कूलिंग देता है। इसमें आपको हर कंपार्टमेंट में कूलिंग अलग से मिलती है, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एयर फ्लो आपको इसमें मिलता है। उसके साथ ही इसमें आपको एलईडी लाइट मिल जाती है बैक साइड में, और इसका जो वेजिटेबल बॉक्स है उसमें आपको मॉइस्चर कंट्रोलर मिलता है। मॉइस्चर कंट्रोलर का ये बेनिफिट आता है कस्टमर के लिए, आप कोई भी फल और सब्जियां रखते हैं ये उसको 99.9% तक उसको बैक्टीरिया फ्री रखता है। इसमें बैक्टीरिया की ग्रोथ को नहीं होने देता। 14 दिन तक आपकी फल और सब्जियों को ये बिल्कुल एकदम से फ्रेश रखता है। अब बात करेंगे इसके फ्रीजर कंपार्टमेंट की। फ्रीजर कंपार्टमेंट आप देख सकते हैं, इसको थोड़ा डीप में बनाया गया। डीप में इसलिए बनाया गया है क्योंकि जो भी लाइट बंद होने के दौरान जो भी कूलिंग है वो इसकी अब्जॉर्ब रहे नीचे और कूलिंग लॉस कम हो। कई बार क्या होता है, हमारे घर में छोटे बच्चे होते हैं, बार बार डोर खोलते हैं जिससे कूलिंग लॉस ज्यादा होती है। इसका फ्रीजर थोड़ा डीप में बनाया गया जिससे कूलिंग लॉस थोड़ी कम हो। इसमें आपको डीप फ्रीजर का ऑप्शन मिलता है। डीप फ्रीजर का ये बेनिफिट रहता है, कभी आपको गेस्ट वगैरह आ जाए क्योंकि आइस चाहिए तो आप इसको डीप फ्रीजर मोड में करो, ये 20 से 25 मिनट में आपकी चीज को अच्छा खासा ठंडा कर देगा, यूज करने के लायक कर देगा। उसके साथ में इसमें आपको जल मिलती है। जल का ये बेनिफिट रहता है कस्टमर को, जैसे आपकी लाइट बंद होती है जल क्या करते हैं कूलिंग अब्सॉर्ब कर लेती है, और फ्रीजर में 6 से 7 घंटे इसमें कूलिंग रिटेंशन रहती है। आपने कोई भी इसमें अपना सामान रखा वो 6 से 7 घंटे इसमें एग्जैक्ट ठंडा रहेगा। फुल्ली लेदर कोटेड में आएगा। लेदर कोटेड का ये बेनिफिट रहेगा आपको कि इसकी साइड वॉल्स हीट नहीं करती। 265 लीटर कैपेसिटी में ये रेफ्रिजरेटर आता है। इन सभी फीचर्स के साथ ये रेफ्रिजरेटर आपके घर के लिए सही चॉइस है। तो फ्रेंड्स, हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। बिजली बाजार को थैंक यू।